सर्वाधिक लोकप्रिय कार्यक्रम हेल्थ प्लस। हेल्थ प्लस कार्यक्रम के अंतर्गत आपको दी जाती है आपके और आपके परिवार के स्वास्थ्य रक्षा संबंधी विशेष जानकारी। आज की जानकारी का विषय है व्हूपिंग कफ अर्थात कुकुर खांसी। जानकारी दे रहे हैं प्रख्यात होम्योपैथिक चिकित्सक, लीडिंग लीजेंड ऑफ होम्योपैथ से सम्मानित डॉक्टर रामरतन बनर्जी साहब। आप जानते हैं व्हूपिंग कफ अर्थात कुकुर खांसी एक इस प्रकार की खांसी होती है कि खांसते खांसते रोगी का दम जैसे निकल जाता है। व्हूपिंग कफ क्यों होती है, क्या इसके कारण होते हैं, लक्षण क्या होते हैं और कैसे किया जा सकता है इससे बचाव, आइए देखते हैं क्या जानकारी दे रहे हैं डॉक्टर रामरतन बनर्जी साहब। डॉक्टर बनर्जी, हेल्थ प्लस कार्यक्रम में आपका स्वागत है। हेल्थ प्लस कार्यक्रम में स्वागत करने के लिए मैं आपको धन्यवाद देता हूं तथा अपने सभी प्रिय दर्शकों को सादर नमस्कार करता हूं। डॉक्टर बनर्जी, औपचारिकताओं के बाद अब बात करते हैं आज के हमारे विषय पर। आज का हमारा विषय, जैसा कि हमारे दर्शक भी अवगत हो चुके होंगे, व्हूपिंग कफ अर्थात कुकुर खांसी। डॉक्टर साहब, ये एक प्रकार की खांसी इस तरह की भी होती है जिसमें खांसते खांसते रोगी का जैसे लगता है कि दम निकल जाएगा। तो इतना तो हमारे दर्शक जानते हैं, लेकिन हमारे दर्शक आपसे व्हूपिंग कफ के वैज्ञानिक परिचय को जानना चाहेंगे। जब कभी वातावरण में परिवर्तन आता है तो हम लोग ये देखते हैं कि खांसी, सर्दी इत्यादि बीमारियों का प्रकोप हर घरों में, हर परिवारों में बढ़ जाता है। किंतु आप ये जान लें कि कुकुर खांसी या व्हूपिंग कफ का प्रकोप बहुत ही संक्रामक होता है। इसे काली खांसी, पर्टुसिस इत्यादि के नामों से भी जाना ही जाता है। कुकुर खांसी या व्हूपिंग कफ की गिनती अति तीव्र संक्रामक रोगों में ही आती है, जो कि एक विशेष प्रकार का प्रावेविक कास एवं ज्वर तथा सामान्य स्वरूप के प्रतिशाय के लक्षणों के साथ बी पर्टुसिस के ड्रॉपलेट इन्फेक्शन के रूप में होता रहता है। ये रोग रोगी के खांसी में हूप का आरंभ होने से 1 सप्ताह पहले तथा 2 सप्ताह बाद तक अत्यंत संक्रामक रूप में पाया जाता है। डॉक्टर बनर्जी, इसके लक्षण क्या होते हैं? व्हूपिंग कफ एक अति तीव्र इन्फेक्शियस खांसी होता है। इस रोग के प्रारंभिक सामान्य लक्षणों में प्रारंभ में तेज खांसी और कुत्ते की हुप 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 करने जैसी आवाज आती रहती है। इसी के साथ रोगी को मंद मंद ज्वर भी आता ही रहता है। रोगी को व्हूपिंग कफ या कुकुर खांसी इतनी तेज रफ्तार में आती है कि खांसते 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 दम रुक जाने जैसी अवस्था हो ही जाती है। कभी कभी हम ये भी देखते हैं कि खांसते खांसते वमन एवं मितली भी हो जाती है। बच्चों में या बड़ों में, महिलाओं में एवं पुरुषों में इस खांसी के कारण चेहरा एकदम से तमतमाया रहता है, आंखें लाल लाल हो जाती हैं और शरीर अति दुर्बल हो जाता है। एवं इस रोग में कुत्ते की तरह हुप हुप की आवाज होने से इस रोग को हम लोग कुकुर खांसी के नाम से कहते हैं। डॉक्टर बनर्जी, अभी आपने बताया कि ये संक्रामक रोग है। हमारे दर्शक जानना चाहेंगे कि इसका संक्रमण किस तरह से फैलता है। जी, व्हूपिंग कफ रोग के विस्तार के लिए वैसे तो उम्र की बाध्यता नहीं है, बल्कि ये किसी भी उम्र के रोगी को परेशान करता ही रहता है। किंतु मजे की बात यह है कि अधिकतर ये 2 से 5 वर्ष के आयु के बच्चों को ही होता रहता है। लिंग भेद की बात की जाए तो आप ये भी जान लें कि ये लड़कों की अपेक्षा लड़कियों में बहुत अधिक होता रहता है।
whooping कफ शीत ऋतु में बहुत अधिक प्रभावी होता रहता है। इस रोग का या खांसी का संक्रमण रोगी के खांसने, छींकने इत्यादि के समय बिंदुक संक्रमण या ड्रॉपलेट इन्फेक्शन से फैलता चला जाता है तथा श्लेष्मा स्राव की स्थिति में ये अत्यंत संक्रामक हो उठता है। whooping कफ का उद्भवन काल केवल 10 से 14 दिन का ही होता है। डॉक्टर बनर्जी, आपने बहुत अच्छी जानकारी दी कि इसका संक्रमण किस तरह से फैलता है। हमारे दर्शकों के मन में एक सवाल है, वो ये जानना चाहते हैं कि जैसे आपने बताया कि इसका संक्रमण अचानक बहुत तेज होता है, तो क्या इसका संक्रमण अचानक बहुत तेज होता है या धीरे धीरे करके ये फिर अपनी तेजी को प्राप्त करता है? देखिए, whooping कफ का आक्रमण धीरे धीरे मनुष्य पर होता चला जाता है। इसके प्रभाव को बढ़ने में मुख्य रूप से 2 स्टेज हम लोग पाते हैं। प्रथम स्टेज प्रसकी अवस्था या कैटरल स्टेज होता है। इसके लक्षण प्रतिशाय के समान होते रहते हैं, जैसे नाक से स्राव का आना, आंखों का लाल लाल हो जाना, खांसी एवं हल्के हल्के बुखार का होते रहना। प्रारंभ में रोगी को केवल सूखी खांसी ही आती रहती है और ये खांसी रोगी को दिन में या रात में किसी भी समय उत्पन्न हो ही सकती है, किंतु रात्रि के समय ये अधिक कष्ट पहुंचाती रहती है। कभी कभी रोगी को खांसी के साथ साथ उल्टी या वमन भी हो ही जाता है। इसके अतिरिक्त एनोरेक्सिया यानी भूख का न लगना, इंसोम्निया यानी अनिद्रा हो जाना, छींकना, स्नीजिंग, अश्रुस्राव यानी कि आंख से पानी का निकलते रहना, कैटरल स्टेज केवल 7 से 10 दिन तक ही रहता है। प्रसेक के शांत होने के साथ साथ ज्वर भी शांत हो ही जाता है। इस समय तक इस रोग का प्रमुख लक्षण एक विशेष प्रकार की हूप की ध्वनि के साथ प्रावेविक काल को उत्पत्ति हो जाती है। डॉक्टर बनर्जी, जब ये सेकंड स्टेज में पहुंचता है, जैसे आपने जो लक्षण बताया अभी whooping कफ का, वो तो फर्स्ट स्टेज का था। जो सेकंड स्टेज का जो whooping कफ का लक्षण होता है, उसके क्या लक्षण हो सकते हैं? आप ये जान लें कि whooping कफ की द्वितीय अवस्था ज्वर रहित होती है। इसे ज्वर रहित कासेवावस्था भी कहते ही हैं। इस अवस्था में रोगी को दिन और रात में 2 से 4 बार या 10 से 15 बार कास के वेग के उठते रहते हैं। रात को सोते समय ट्रेकिया में म्यूकस के अधिक जमा हो जाने से इस रोग का वेग सर्वप्रथम रात को ही होता है। इस प्रकार उत्पन्न वेग 3 तरह के हो सकते हैं। प्रथम वेग में बालक छोटा सा अंतः श्वास लेता रहता है। वही वेग के द्वितीय चरण में बालक छोटी छोटी 5-7 खांसियों का एक तांता सा बांधकर खांसता रहता है। इस प्रकार की खांसी की विशेषता ये होती है, आप जान लें कि प्रत्येक अगली खांसी पहली खांसी के अपेक्षा अधिक तीव्रतर, अधिक प्रबल होती चली जाती है। सिलसिलेवार खांसी आधा से 1 मिनट तक चलता ही रहता है, यहाँ तक कि फेफड़े से संपूर्ण वायु निकलकर रोगी का दम घुटने जैसा लगता है। रोगी का चेहरा नीला पड़ जाता है, चेहरे पर थोड़ी सी सूजन जैसे दिखाई देने लगती है, आंखें लाल लाल हो जाती हैं और जीभ भी खांसते खांसते बाहर निकल जाता है। डॉक्टर बनर्जी, खांसी के साथ इसमें जो फूक की खांसी आती है, जैसे अभी आपने भी बताया कि इस खांसी की सबसे बड़ी विशेषता यही होती है, जिसके कारण इसको फूक खांसी भी कहते हैं। तो इसमें जो फूक की आवाज आती है, वो किस कारण से आती है? जी, whooping कफ के तृतीय स्टेज में श्वास का केंद्र अति उत्तेजित हो जाता है, जिस कारण रोगी बालक एक अंतः श्वास लेता रहता है, जिससे स्तंभ के कारण
ग्लॉटिस के द्वारा कुछ कुछ बंद हुए कंठ में गुजरने से हुप हुप जैसी एक कठोर अंतःश्वास की आवाज उत्पन्न होती चली जाती है। इस तरह हुप हुप की आवाज के कारण ही इसे हुपिंग कफ या कुकुर खांसी नाम से जाना जाता है। बहुत अच्छी जानकारी हुपिंग कफ के संबंध में, क्योंकि जब श्वास केंद्र उत्तेजित हो जाता है तो उसको वह जो है वो खांसी की तरह से बाहर आता है। और डॉक्टर साहब, हमारे दर्शकों के मन में यह जिज्ञासा और भी आएगी कि जब श्वास केंद्र उत्तेजित हो गया तो फिर उसका शमन अपने आप से होता है, तो उसका शमन अपने आप कैसे होता है? जी, रोगी जब अंतः श्वास लेने लगता है तो कास का वेग समाप्त हो जाता है और श्वास नलिकाओं से चिपचिपा वो गाढ़ा श्लेष्मा बाहर निकलता रहता है। खांसी का वेग इतना तेज होता है कि कभी कभी उल्टी या वमन भी हो ही जाती है। इस प्रकार की खांसी के बाद जब चिकनी श्लेष्मा निकल जाती है तो खांसी स्वतः शांत हो जाती है। किंतु जब ये अति उग्र अवस्था में होती है तो कभी कभी खांसी के वेग के कारण नाक से रक्त स्राव तथा अति उग्र अवस्था में मस्तिष्क की धमनी के फटने का भी भय बना ही रहता है। किंतु इस प्रकार की स्थिति उग्र अवस्था में ही होती है। इसकी आक्षेपक अवस्था में खांसी तो आती रहती है किंतु हुप की उपस्थिति या आवाज नहीं रहती है। इस खांसी से रोगी बच्चों में भूख बढ़ने की भी लक्षण बहुत ज्यादा मिलते ही रहते हैं और बच्चे हर समय खाने के लिए इस खांसी के साथ जिद करते ही रहते हैं। डॉक्टर जी, हुपिंग कफ की खांसी एक दौरे की तरह होती है और इसका दौरा जब पड़ता है तो रोगी को काफी दिक्कत पैदा करता है। तो हमारे दर्शक यहाँ इस बात को जानना चाहेंगे कि जब ये दौरा शुरू होता है यानी कि हुपिंग कफ शुरू होता है तो क्या इसके पहले रोगी को इसका कुछ आभास हो जाता है? हुपिंग कफ के बेग के आने का पूर्वाभास रोगी को हो ही जाता है। हुपिंग कफ के पुराने या क्रॉनिक रोगी को खांसी के वेग के कारण भयग्रस्त या भयभीत बने रहते हैं और जैसे ही उन्हें नए वेग का पूर्वाभास हो जाता है निकट के व्यक्ति या किसी भी वस्तु का सहारा ले लेते हैं या फिर अपने घुटनों पर हाथ रखकर झुक जाते हैं या बिस्तर, तकिया, चारपाई जो भी मिलता है को बलपूर्वक पकड़ लेते हैं। बहुत अच्छी जानकारी इस खांसी के बारे में, हुपिंग कफ के बारे में। हुपिंग कफ की खांसी इतनी तेज होती है कि जब इसका दौरा पड़ता है, तभी जैसा कि हमारे विशेषज्ञ ने बताया है कि दौरा पड़ने के पूर्व उसका आभास, उसकी जानकारी, उसके सिम्टम रोगी को मिलने लगते हैं और जैसे ही हुपिंग कफ का आना आरंभ होता है उसको किसी सहारे की जरूरत पड़ती है, यानी कि वो खांसी की तीव्रता इतनी तेज होती है, इतनी जो है वो खांसी की तीव्रता इतनी प्रखर होती है कि अगर वो किसी का सहारा ना ले तो शायद उसको ज्यादा दिक्कत पैदा हो सकती है। डॉक्टर साहब, ये इस खांसी से तो ये खांसी तो अपने आप में ही बहुत बड़ी समस्या है, लेकिन इस खांसी के कारण और कौन कौन से उपद्रव हो सकते हैं जैसे कि अन्य बीमारियों में होते हैं? जी, आपने ये एक अति महत्वपूर्ण प्रश्न कर दिया है। आप ये जान लें कि कुकुर खांसी या हुपिंग कफ वेगवान खांसी मानी जाती है। इसके वेग के कारण श्वसन संस्थान के उपद्रव जैसे निमोनिया, एटिलेक्टेसिस, एम्फाइजिमा तथा न्यूमोथोरैक्स होने की संभावनाएं बनी रहती हैं, जबकि नाड़ी संबंधी शिकायत भी होती ही रहती है, जिनमें प्रमुख रूप से कन्वल्सन्स, मेनिंजाइटिस, टॉक्सिक एन्केफेलाइटिस हो ही सकते हैं। आपको ये जानकर अति आश्चर्य होगा कि खांसी में पूरा जोर आमाशय पर ही पड़ता है, इसलिए आमाशय आंत्र संबंधी उपद्रव का होना अति स्वाभाविक हो ही जाता है। इसके द्वारा उत्पन्न प्रमुख उपद्रवों में अम्बिलाइकल हार्निया, प्रोलैप्स ऑफ द रेक्टम,
फ्रेजल अल्सर तथा इंटराइटिस होने की संभावना अति रूप से बढ़ जाती है। इसके अतिरिक्त व्हूपिंग कफ से प्रभावित बच्चे को मध्य कर्ण शोथ, एक्यूट नेफ्राइटिस, ट्यूबरकुलोसिस तथा सब कंजंक्टिवल हेमरेज की शिकायत भी देखी जाती है। तो इस तरह से आपने देखा कि व्हूपिंग कफ के कारण कितने कितने प्रकार के रोग शरीर में उत्पन्न होते चले जाते हैं। डॉक्टर जी, व्हूपिंग कफ की खांसी यदि बहुत उग्र अवस्था में नहीं हुई है तो इसके लक्षण कई प्रकार की बीमारियों से मेल खाते हुए दिखते हैं। तो जब कोई रोगी आपके पास आता है तो आपको इलाज करते समय व्हूपिंग कफ के जो आरंभिक लक्षण और बाद के लक्षण हैं, जो कई प्रकार की बीमारियों से मिलते हैं, तो उसमें से कैसे आपको किन किन बीमारियों से आपको भेद करना पड़ता है? आपका प्रश्न अति समीचीन है, क्योंकि व्हूपिंग कफ जब अपने उग्र अवस्था में नहीं होता है तो अन्य संबंधित बीमारियों से इसके लक्षण बहुत ही अधिक मिलते जुलते रहते हैं। इसलिए व्हूपिंग कफ का निदान करते समय खास तौर पर इन्फ्लुएंजा, ब्रोंकाइटिस एवं लारिंजाइटिस और ट्रेकिया में बाह्य पदार्थ की उपस्थिति आदि से इसका भेद यानी डिफरेंशियल डायग्नोसिस कर लेना चाहिए। व्हूपिंग कफ का रोगी बच्चा जितना छोटा होता है उसका पूर्वानुमान उतना ही प्रतिकूल होता है, क्योंकि उपद्रव ऐसे बच्चों में अधिक तेज होता रहता है। इसलिए विपरीत बच्चे बड़े बड़े बच्चों में आरोग्य लाभ एकदम से निश्चित हो जाता है और बड़े बच्चों में जल्दी से ये बीमारी समाप्त भी हो जाती है। डॉक्टर जी, व्हूपिंग कफ ज्यादातर बच्चों में होता है और हमारे दर्शक भी इस बात से इत्तेफाक रखेंगे कि आप बच्चों के लिए बहुत अच्छे चिकित्सक हैं और होम्योपैथी विधान में बच्चे बहुत ज्यादा अपने आपको लाभ महसूस करते हैं। तो बच्चों का तो इलाज आप करते हैं, लेकिन बच्चों के जो परिजन हैं, यदि बच्चे व्हूपिंग कफ से पीड़ित हैं तो बच्चों के परिजन को बच्चों के साथ किस तरह का बर्ताव करना चाहिए? जी, रोगी बालक की देख रेख में लगे लोगों को चाहिए कि वो बच्चे को स्वच्छ एवं हवादार कमरे में रखें और यदि ज्वर नहीं है तो खुले हुए स्थान में भी इसकी परिचर्या हो ही सकती है। रोगी बालक का आहार हल्का, स्वच्छ, सुपाच्य और मुलायम होना चाहिए। विटामिन ए, विटामिन सी, विटामिन डी का प्रयोग बच्चों को समय समय पर किसी न किसी रूप में कराते रहना चाहिए। आप ये जान लें कि ऐसा करने से रोग के द्वितीयक संक्रमण का प्रतिरोध करने में अति सहायता मिलती रहती है। परिजनों को ये जान लेना चाहिए कि शीतल वायु इस रोग के कष्ट को बढ़ाने में अति सहायक सिद्ध होती है। इसलिए बच्चों को हल्के गर्म कपड़े पहनाकर शीत से बचाते रहना चाहिए। इसके अतिरिक्त बच्चे को कपूर, घी, अजवाइन, लौंग, लहसुन के साथ पकाया हुआ मिश्रण पैर के तलवे पर, हथेली पर, सीने पर, पीठ पर और गले पर मालिश कर देना चाहिए। इस सामान्य से लगने वाले उपचार, इस सामान्य से घरेलू उपचार से बच्चे को राहत तुरंत मिल जाती है। किंतु साथ ही साथ आप ये भी जान लें कि किसी योग चिकित्सक द्वारा बताई गई औषधि भी निश्चित समय पर आप लोगों को देते ही रहना चाहिए। हमें विश्वास है और पूरा विश्वास है कि हमारे दर्शक मौसम के बदलने के साथ साथ बच्चों को शीत से यानी कि ठंड से बचाकर रखेंगे और जब वह बच्चे रात में सोने को जाते हैं तो उन्हें डॉक्टर ने ऐसा बताया है कि कड़ू के तेल में कपूर, घी, अजवाइन और लौंग को खौलाकर मिलाकर उसका अगर मालिश करते हैं तो बच्चों को बहुत अधिक लाभ मिलेगा। व्हूपिंग कफ से भी बच सकते हैं, ब्रोंकाइटिस और इन्फ्लुएंजा जैसी बीमारियों से भी बच्चे बचे रह सकते हैं। डॉक्टर जी, व्हूपिंग कफ के संबंध में आपसे बहुत अच्छी वार्ता हो रही थी, बहुत अच्छी जानकारी मिली।
लेकिन अब ये समय ये कहता है कि हमको अपनी वार्ता को देना है विराम और देखना है कि हमारे दर्शक हमसे क्या चाहते हैं। तो आपकी आज्ञा हो, आपकी इजाजत हो, तो दर्शकों द्वारा भेजे गए पत्रों को पढ़िए, अवश्य पढ़िए। धन्यवाद। अच्छा, ये पत्र आया हुआ है, ये शक्ति नगर कॉलोनी से है, ये लिखने वाले हैं मुकेश जी। ये लिखते हैं कि पेट की तमाम बीमारी का कारण प्रदूषित पानी होता है। ये अपने हैंडपंप से पानी की शुद्धता की जांच कराना चाहते हैं, इसलिए उन्हें जानना चाहे कि उन्हें क्या करना चाहिए। मुकेश जी, आपको एक अच्छी जानकारी की जिज्ञासा रखने के लिए धन्यवाद देता हूँ। इस तरह की जानकारी हमारे और भी दर्शक चाहते हैं। ये विषय हमारा नहीं है, किंतु फिर भी मैं आपको बता दूं कि जब हैंडपंप का पानी न पीने की सलाह दी जा रही है, तो पीने योग्य पानी के लिए आपको इंडिया मार्का पंप का प्रयोग करते रहना चाहिए एवं जल की शुद्धता के लिए आपको नगर में शुद्ध पेयजल की व्यवस्था को देखने वाले विभाग से संपर्क अवश्य कर लेना चाहिए। मुकेश जी, आपने जानकारी तो बहुत अच्छी चाहिए है और मैं समझता हूँ कि ये जानकारी हमारे बहुत सारे दर्शक चाहते हैं, बल्कि लाखों दर्शकों के मन में यह जिज्ञासा है कि यदि पानी की शुद्धता की जांच करानी हो तो किसके पास जाए। पानी की शुद्धता की जांच आपको करानी है तो आप उत्तर प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के कार्यालय में जा सकते हैं, अपने नगर निगम के जल निगम के अधिकारी से संपर्क कर सकते हैं और उस तरह से पानी की जांच आप करा सकते हैं। आपका कहना सही है कि बहुत सारी बीमारियां जल प्रदूषण से ही होती हैं। ताकि आप देखते रहिए हमारा कार्यक्रम हेल्थ प्लस, बहुत सारी इंफॉर्मेशन और बहुत सारी जानकारी आपको स्वतः ही मिलती रहेगी। दर्शक, ये है ऋतुल सागर जी बख्शीपुर से हैं। लिखते हैं कि सर्दी जुकाम इन्फ्लुएंजा एक तीव्र संक्रामक रोग है, क्या इसके निदान में किसी प्रकार की पैथोलॉजी की आवश्यकता नहीं पड़ती है? श्रीमान ऋतुल सागर जी, पत्र के माध्यम से एक अच्छी जिज्ञासा भरा प्रश्न पूछने के लिए मैं आपको हृदय से धन्यवाद देता हूँ। साथ ही साथ आपके प्रश्न के संबंध में मैं आपको एवं सभी दर्शकों को बताना चाहूँगा कि इन्फ्लुएंजा सामान्य प्रकार का है तो पैथोलॉजी की आवश्यकता सामान्यतया नहीं होती है। यदि नियमित इसका पुनरावर्तन होता चला जा रहा है, बार बार ये मरीज को परेशान करता रहता है या इसकी जटिलताएं बढ़ती ही चली जा रही हैं, तो इसमें रक्त की बलगम की जांच, पेशाब की जांच, सीने का एक्सरे, थ्रोट स्वैब टेस्ट इत्यादि कराकर इलाज प्रारंभ कर देना चाहिए। इससे बहुत सुविधा हो जाता है। ऋतुल सागर जी, विश्वास करता हूं कि आप हमारे सामने हैं और अपने जिज्ञासा भरे प्रश्न का जवाब आप देख रहे हैं। निश्चित रूप से हमारे विषय विशेषज्ञ द्वारा जो बताया जा रहा है वह आपको अच्छा लगेगा और हमारे बहुत सारे लाखों दर्शक जो बैठे हुए हैं उनको भी इस बात से बहुत अधिक लाभ पहुंचेगा। डॉक्टर नंद जी, आपसे बहुत अच्छी वार्ता हो रही है, लेकिन अभी हमारे दर्शक जो है ये चाहते हैं कि आप हमारे जो पत्र लेखन वाले दर्शक हैं, पत्र लेखक हैं, उनके उत्साहवर्धन के लिए आप क्या कहने वाले हैं? हेल्थ प्लस कार्यक्रम को दर्शकों का स्नेह लगातार मिलता ही जा रहा है। बहुत सारे दर्शक पत्र के माध्यम से और सेल के माध्यम से कार्यक्रम से जुड़े रहते हैं। कार्यक्रम में सबको उचित सम्मान दिया गया है एवं दिया ही जा रहा है। आज के चयनित पत्र लेखक मुकेश जी और ऋतुल सागर जी के पत्र लेखन की मैं प्रशंसा करता हूं तथा भविष्य में भी पत्र लेखन के माध्यम से जुड़े रहने का आग्रह भी करता ही हूं। हेल्थ प्लस टीम की तरफ से उन्हें हेल्थ प्लस गिफ्ट हैम्पर बहुत ही जल्द प्रेषित किया जा रहा है। गिफ्ट हैम्पर पाने के लिए मुकेश जी और राहुल सागर जी को हृदय से बधाई भी देता हूँ। पत्र लेखकों को मैं देता हूँ हार्दिक बधाई। हेल्थ कार्यक्रम में आप बने रहिए और इसमें पत्र
लिखते रहिए और आपके पास यदि कोई भी स्वास्थ्य संबंधी समस्याएं हैं जो आप हमसे शेयर कर सकते हैं या करना चाहते हैं तो निश्चित रूप से हमें पत्र लिखें और इसका जवाब हमारे विषय विशेषज्ञ द्वारा किया जाएगा। आपकी समस्या का समाधान निश्चित रूप से होगा। दोस्तों, आप इंजॉय कीजिए अपने गिफ्ट हैम्पर को। मैं चलता हूं, लेकिन आप कहीं मत जाइएगा क्योंकि भी कार्यक्रम में बाकी है डॉक्टर रामरतन बनर्जी की छोटी लेकिन महत्वपूर्ण बातें जो आपको बताएंगे कि आप स्वस्थ कैसे रह सकें। प्रिय दर्शकों, आप सब देख रहे हैं कि मौसम में धीरे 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 परिवर्तन होता चला जा रहा है। शीत ऋतु का प्रारंभ हो चला है एवं इस परिवर्तन के साथ साथ जलवायु में भी परिवर्तन होता ही जा रहा है। जलवायु में परिवर्तन से मेरा तात्पर्य केवल इतना ही है कि प्रदूषण की मात्रा धीरे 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 वायुमंडल में बढ़ती ही जा रही है। ऐसे संक्रमित मौसम में ऐसे प्रदूषित वायुमंडल से घिरे रहने के कारण हम सभी को अपने स्वास्थ्य के प्रति विशेष रूप से जागरूक रहना ही पड़ेगा। सर्दी, जुखाम, एलर्जी, खांसी, whooping कफ या कुकुर खांसी, चेचक जैसी बीमारियां इस मौसम में परिवर्तन के साथ साथ बढ़ती ही चली जा रही हैं। अज्ञानतावश एवं लापरवाही बस जब ये छोटी छोटी साधारण सी दिखने वाली बीमारियां बढ़ जाती हैं, इनकी जटिलताएं बढ़ जाती हैं और धीरे धीरे ये एपिडेमिक का रूप ले लेती हैं तो अत्यंत पीड़ादायक बन जाती हैं। इसलिए मित्रों, मैं आपसे अनुरोध करता हूं कि क्यों न हम सब मिलकर इन बीमारियों से स्वयं को एवं अपने संपूर्ण समाज को बचा लें और एक स्वस्थ जीवन जी सकें। सर्दी के शुरू होते ही अपने शरीर को शीत से बचाते रहना चाहिए, जैसे स्वेटर, मफलर, टोपी, कोट इत्यादि का प्रयोग करते रहना चाहिए। सुबह जब भी टहलने जाएं, अपने शरीर को, अपने कान को एवं अपने सिर को अच्छी तरह से गर्म कपड़े से ढककर ही भ्रमण करें, अन्यथा आप साइनसाइटिस या सर्दी के शिकार हो ही सकते हैं। जब भी अपने कार्य क्षेत्र में, स्कूल या कॉलेज में कहीं भी जाने के लिए निकलें या अन्य कहीं भी जाने के लिए रास्ते पर आएं, तो अपने नाक और मुंह को मास्क से अवश्य ढक लें ताकि जीवाणु, कीटाणु, विषाणु एवं धूल इत्यादि से अपने श्वसन तंत्र, अपने शरीर की संपूर्ण सुरक्षा कर सके। भीड़ भाड़ वाले जगह में कदापि न जाएं और यदि जाना बहुत ही आवश्यक है तो किसी भी बीमार जैसे लगने वाले व्यक्ति से काफी दूरी बनाए रखें। यदि आप किसी संक्रमित रोगी की सेवा कर रहे हैं तो आप उसके पास हाथ में ग्लव्स एवं चेहरे पर मास्क लगाकर ही जाएं। whooping कफ या सर्दी जुखाम से पीड़ित व्यक्ति द्वारा प्रयोग में लाए हुए मास्क, तौलिया, बिस्तर का चद्दर, मोबाइल फोन, पुस्तक, घड़ी, कलम इत्यादि को न छुएं। whooping कफ या कुकुर खांसी के मरीज को दिन में 2 से 3 बार गर्म गुनगुने पानी का गलाला कर लेना चाहिए एवं 2 से 3 बार गर्म पानी का भाप लेते रहना चाहिए। पीने के लिए थर्मस में हल्का गर्म पानी रखे रहें एवं जब भी प्यास लगे इसी गर्म पानी को थोड़ा थोड़ा सिप करके पीते रहें। whooping कफ के मरीज में लैरिंक्स एवं ट्रेकिया में संक्रमण के कारण खांसी की तीव्रता बहुत अधिक बढ़ जाती है। उस समय मरीज को मिश्री का टुकड़ा, लॉजेंस, इलायची, लौंग या अदरक का छोटा छोटा टुकड़ा मुख में रखना चाहिए।
कुकुर खांसी के मरीज को रात्रि का भोजन सूर्यास्त के साथ साथ कर लेना चाहिए। इसमें श्वसन तंत्र की श्लेष्मा रहित बना रहता है, पाचन तंत्र ठीक से काम करता रहता है और रोगी को अत्यधिक आराम मिलता ही रहता है। सर्दी, जुखाम, इन्फ्लुएंजा इत्यादि रोगों में विटामिन ए, विटामिन सी, विटामिन डी युक्त भोजन करते रहना चाहिए। इससे रोगी के अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ता ही रहता है। नवयुवक एवं नवयुवतियों से मेरा विशेष रूप से अनुरोध है कि जाड़े का मौसम प्रारंभ होने के बाद आइसक्रीम, कुल्फी, कोल्ड ड्रिंक्स इत्यादि के सेवन से संपूर्ण बचे रहें। अन्यथा आप सर्दी, जुखाम, खांसी के साथ साथ अन्य बीमारियों के चपेट में भी आ ही सकते हैं। मित्रों, आप ये गांठ बांध लें कि जब भी मौसम का परिवर्तन जाड़े से गर्मी की तरफ बढ़ता है या गर्मी से ठंड की तरफ बढ़ता है तो आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति अति सचेत रहने की आवश्यकता रहती है, क्योंकि इस समय यदि शरीर का एक्सपोजर हो गया तो आप अवश्य बीमार हो सकते हैं। छोटे छोटे नवनिहाल बच्चों एवं शिशुओं में जब भी व्हूपिंग कफ, सर्दी या खांसी का प्रकोप होता है तो उसके सीने और पीठ पर दिन में 3 से 4 बार गाय का घी, कपूर और सेंधा नमक से मालिश कर देना चाहिए। हाँ, ये आवश्यक है कि ऐसा करते समय कमरे का फाटक, जंगला, दरवाजा बंद कर देना चाहिए ताकि ठंडा हवा कमरे में प्रवेश न कर पाए एवं बच्चे के शरीर पर गर्म कपड़ा अवश्य रहना चाहिए। बच्चों एवं वृद्ध व्यक्तियों को ठंड के मौसम में अति सावधान रहने की आवश्यकता होती है, इसलिए भोज्य एवं पेय पदार्थ को लेते समय हल्का गर्म ही ले लेना चाहिए। गर्म कपड़ों की व्यवस्था भी समुचित रूप से कर लेना चाहिए। कभी अगर आप ये पाते हैं कि मरीज के सीने की जकड़न या कंजेशन बहुत अधिक है तो सरसों के तेल में कपूर, अजवाइन, लहसुन मिलाकर पका लें तथा गुनगुना हो जाने पर इसी तेल का मालिश शरीर पर कर लेना चाहिए तो रोगी को काफी आराम मिल जाता है। यदि खांसते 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 कॉर्नियल हेमरेज या रेटिनल हेमरेज हो जाता है तो तुरंत किसी अच्छे आंख के चिकित्सक से संपर्क कर लेना चाहिए। यदि आप ये पाते हैं कि कोई भी व्हूपिंग कफ या कुकुर खांसी के मरीज का दम खांसते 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 घुट रहा है या अधिक खांसी के कारण ब्रेन में हेमरेज होने की आशंका हो गया है तो तुरंत किसी अच्छे अस्पताल या नर्सिंग होम में भर्ती करवा दें ताकि उसकी समुचित चिकित्सा हो सके एवं रोगी आपका स्वस्थ हो सके। मित्रों, मैं डॉक्टर रामरतन बनर्जी आप सबको आगाह करना चाहता हूं कि कोराइजल वायरस हवा के संपर्क में आई हुई प्रोटीन से संबंधित खाद्य पदार्थों के द्वारा भी शरीर के संपर्क में आकर म्यूकस मेम्ब्रेन यानी श्लेष्मा कला को प्रभावित कर ही देती है। इसलिए मित्रों, मेला में, बाजार में, सड़क के किनारे, धूल भरे स्थान पर खुले में कटे हुए फल, कटी हुई सब्जियां, टिकिया, चाट, लट्ठा, बतासा, रेवड़ी, पपड़ी इत्यादि कदापि न खाएं। रोग कोई भी हो उसका प्रवेश शरीर में न होने पाए इसका सदैव उपाय करते ही रहना चाहिए जिससे आप हमेशा निरोग बने रहें। आप स्वस्थ रहें, आप मस्त रहें। हमारी ढेर सारी शुभकामनाएं आप सभी के साथ हैं। नमस्कार। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। अभी आप देख रहे थे स्वास्थ्य जगत का सर्वाधिक लोकप्रिय कार्यक्रम हेल्थ प्लस।
हेल्थ प्लस कार्यक्रम में आज की जानकारी का विषय था वूपिंग कफ अर्थात कुकुर खांसी। जानकारी दे रहे थे प्रख्यात होम्योपैथिक चिकित्सक लिविंग लीजेंड ऑफ होम्योपैथ से सम्मानित डॉक्टर रामोदर बनर्जी था। अगले एपिसोड में फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ। विषय होगा वृक्कशोथ अर्थात नेफ्राइटिस। जानकारी देंगे डॉक्टर रामोदर बनर्जी। वृक्कशोथ क्यों होता है, क्या होते हैं इसके लक्षण और कैसे किया जा सकता है इससे बचाव, ये सब जानने के लिए आप इंतजार कीजिए अगले रविवार रात 7 बजे का। और इजाजत दीजिए अपने होस्ट दोस्त संजय प्रदीप त्रिपाठी को। नमस्कार।